So today's travel story begins in one of the world's biggest metropolis, Tokyo. Indians have always been fascinated by Japan, and I am no exception. And like anyone visiting Japan, I started my trip in Tokyo. Tokyo is at least 3 times bigger than Mumbai, so you can just imagine how big it is and how difficult it was for me to cover this city in just 2 days. But I'm gonna try my level best to show you the best things to do, see and eat when you're visiting Tokyo just for 2 days. So we start today's journey in this place called Shinjuku, which is a really popular suburb in Tokyo. What is up guys, and a very good morning from the beautiful sunny city of Tokyo. Today is the second day of our trip, and aaj ke video mein I'll be showing you the best things to do, best things to see, where to eat and everything in and around Tokyo. Abhi jaise hamare hum Airbnb se fresh hokar nikle hain, we are staying in this place called as Shinjuku, that is in the heart of the city. And yahan se aaju baju bahut acche acche dekhne ke khane ke liye jagah hai. We just come out in the morning today, yahan pe breakfast kar rahe hain. This small cafe यहाँ पे है, and यहाँ पे local coffees, यहाँ पे local toast काफ़ी famous होते हैं, so we just eating that. Price का अंदाज़ा देने के लिए first of all 2 coffee मंगा रही है and एक toast मंगाया हमने, जिसका total मिला के 1150 yen हुआ है, which is approximately 700 साढ़े 700 800 रुपये, I'm not sure, I think 800 रुपये है. And it's very similar to any European country, but again food outside in Japan is going to be expensive. So what we usually did kal raat ko, hum log 7-Eleven gaye, wahan se we picked up very good snacks. And in fact people say ke 7-Eleven ka khana generally yahan pe bahut acha hota hai. Like yahan pe bhi jo working people hote hai, wo unke lunch break mein 7-Eleven mein aake wo log sab lunch karke jaate hain. Bas I think breakfast karenge and let's explore this beautiful city of Tokyo. We'll arrive shortly on track. So guys, after a nice hot cup of coffee, मैं पहुंचा Shinjuku Station, जिसके second floor पे JR का reservation office है. यहाँ पे I made bookings for all the future train travels in Japan. If you guys know on which dates you're gonna be traveling, I highly recommend पहले से booking करवा लो, because with JR pass there are no additional cost for booking a train ticket. And पहले से ही मैं train timetable study करके गया था, तो counter पे जो lady थी वो anyways बहुत helpful थी, और मैंने अपना उसको excel sheet दिखाया जहाँ पे मैंने सब train के timings लिखे थे और कौन सी train पे जाना था मेरे को, मैंने उसको बताया, and within 10-15 minutes उसने हमारा सारा trip का all bookings करके दिया. And if you guys are interested in the route and which all trains we took, do let me know in the comment section below. I will give you the Excel sheet. After booking the train tickets, Shinjuku Station पे एक दूसरा काउंटर था जहाँ पे हम लोग ने एक 3-day pass लिया called as the Fuji Hakone Pass, जिसका इंपॉर्टेंस आपको नेक्स्ट वीडियो में मिलेगा, बिकॉज वी आर गोइंग टू माउंट फूजी इन द नेक्स्ट वीडियो. तो गाइस, Shinjuku Station में सब बुकिंग करने के बाद आज का फर्स्ट स्टॉप इज द टोक्यो गवर्नमेंट मेट्रोपॉलिटन बिल्डिंग. इंटरेस्टिंगली ये बहुत बड़ी बिल्डिंग है, एंड दूसरा कि यहाँ से ऊपर से ऑब्जर्वेशन डेक पे व्यू बहुत अच्छा है, एंड मोस्ट इम्पॉर्टेंटली ये फ्री है. तो चलो लेट्स गो चेक इट आउट. गाइस, अभी अभी जस्ट वो पीछे की बिल्डिंग जो दिख रही है आपको यहाँ पे, उधर से जस्ट नीचे उतरे हैं. सुपर इम्प्रेस्ड बाय इट. वहाँ पे एक पब्लिक एरिया था वेयर पीपल कैन जस्ट सिट, पीपल कैन हैव अ कॉफ़ी, एंड एक पियानो था जहाँ पे रैंडमली लोग, यू नो, जो भी गेस्ट है, टूरिस्ट आ रहे हैं, अगर पियानो आते हैं तो दे कैन सिट एंड देन दे कैन प्ले दैट पियानो. बहुत अच्छा था, सुनिवेज काफ़ी अच्छे थे, व्यूज़ बहुत अच्छे थे ऊपर से. एंड अनफॉर्चुनेटली वहाँ से माउंट फूजी दिखा नहीं, बट ऑन अ क्लियर डे माउंट फूजी वहाँ से दिखता है. ओके, यहाँ से भी जाएंगे, एक टेम्पल है, एक श्राइन है, एंड आई कीप यू गाइस पोस्टेड. श्राइन बहुत ज़्यादा अच्छा था. इफ यू गैस डोंट नो, जापान में 2 major रिलीजन्स हैं. ऑब्वियसली वन इज़ बुद्धिज़्म एंड सेकेंड इज़ शिंटो, एंड दिस इज़ अ शिंटो श्राइन. एंड यहाँ पे बेसिकली लोग आके अपने प्रेयर्स देते हैं, रिस्पेक्ट करते हैं, और वेरी मच लाइक एनी अदर हिंदू टेम्पल और एनी अदर टेम्पल एनीवेयर. बट यहाँ पे भी जैसे उनके गुरुज रहते हैं, एक हायरार्की चलती है, एंड एट द सेम टाइम पीपल कम हियर टू पे द रिस्पेक्ट्स. तो बस ये हमारा आज का सेकंड स्टॉप था. आई थिंक नाउ थोड़ा शॉपिंग का टाइम है, लेट्स गो. शिंजुकु स्टेशन, टोयो शिंजुकु स्टेशन, टोयो शिंजुकु.
गाइस श्राइन के बाद अभी हम लोग वी हैव कम टू दिस प्लेस कॉल्ड एज हाराजुकू. ये टोक्यो का सबसे बड़ा शॉपिंग डिस्ट्रिक्ट है एंड इफ़ यू आर हियर यू मस्ट कम हियर. यहाँ पे दो बड़े बड़े मॉल्स है, इट्स कॉल्ड लफोर्ट एंड टोक्यो प्लाजा. एंड नाउ वी आर गोइंग टू दिस हाराजुकू स्ट्रीट मार्केट एंड चलो यहाँ पे शॉपिंग सीन कैसा है आई विल शो यू गाइस. सो गाइज हाराजुकू शॉपिंग एरिया के बाद वी हैव कम टू दिस प्लेस कॉल्ड एज शिबुया. शिबुया यहाँ पे बहुत ज़्यादा फेमस है जस्ट फॉर दिस क्रॉसिंग. यहाँ पे कम से कम 15,000 लोगों की यहाँ पे डेंसिटी है. कम से कम मेरे को यहाँ पे 2-3,000 लोग दिख रहे हैं एक साथ, पूरा एक क्रॉसिंग यहाँ पे क्रॉस कर रहे हैं. दूसरा, दिस इज़ इक्विवेलेंट टू न्यूयॉर्क में जो टाइम्स स्क्वायर है, दिस इज़ बेसिकली द टाइम्स स्क्वायर ऑफ टोक्यो. एंड एज यू कैन सी अराउंड मी यहाँ पे सिर्फ लाइट्स है, सिर्फ नियॉन लाइट्स है एंड इट्स जस्ट ब्रिलियंट. तुम आगे पीछे देखो, देयर जस्ट लाइट्स एवरीवेयर, बैनर्स एवरीवेयर एंड जस्ट पीपल यहाँ पे सिर्फ ये क्रॉसिंग एक्सपीरियंस करने आते हैं. इतने सारे लोग यहाँ पे ऐसे क्रॉस कर रहे हैं. आजू बाजू शॉप्स है, लाइट्स है, एरिया बहुत ज़्यादा हैपनिंग है. चलो और शॉट दिखाता हूँ इसके. सो वेलकम टू सेकेंड डे इन टोक्यो. कल शिबुया क्रॉसिंग के बाद वी वर सो टायर्ड कि बस यहाँ के लोकल 7-Eleven से खाना पिकअप करके वी वेंट होम. वी हैड आवर डिनर एंड जस्ट वेंट टू स्लीप. टोटल कल हम लोगों ने टोटल 10 किलोमीटर चला है एंड दैट इज़ वॉट आई हैव रियलाइज्ड कि यहाँ पे अगर आ रहे हो ना चलना बहुत है. लाइक टैक्सीज आर सुपर एक्सपेंसिव, पब्लिक ट्रांसपोर्ट बहुत एफिशिएंट है, बट हर जगह चलने के लिए एवरीवेयर यू रीच एनी वेयर, कहीं पर भी जाना है वॉकिंग प्रिपेयर करके आना, यू हैव टू वॉक अ लॉट. एंड अभी मॉर्निंग में यहाँ पे लोकल कल्चर ऐसा है, यहाँ पे जो 7-Eleven होते हैं, अगर आपको पता नहीं है यहाँ पे कन्वीनियंस स्टोर्स होते हैं, यहाँ पे इवन लोकल्स आके ऐसे कॉफ़ी पिकअप करना, नाश्ता पिकअप करना, और यहीं पे स्टोर के अंदर बैठने की जगह है वेर यू कैन जस्ट हैव योर कॉफ़ी, हैव योर ब्रेकफास्ट. लोकल्स भी वही कर रहे हैं, मेरे बाजू में भी जो जनाब है वो वही कर रहे हैं एंड प्रिया भी ऐसे कर रही है. नहीं, मेरे बाजू में जो लोकल भैया है तो वो भी ऐसे ही कर रहे हैं. और ये बहुत ही कॉमन रिवाज है यहाँ पे, बिकॉज आउटसाइड फूड रेस्टोरेंट का खाना काफ़ी महंगा है एंड यहाँ पे डिपार्टमेंटल स्टोर का खाना भी इतना अच्छा है, फ्रेश है एंड लोग ऐसे ही कर रहे हैं यहाँ पे. फॉर एग्जांपल हमारा दो कॉफ़ी का मिला के 298 yen हुआ है, विच इज़ समवेयर टू 150 rupees फॉर टू कॉफ़ीज. आज हमारे पास बहुत अच्छी चीज़ें प्लान्ड है. फर्स्ट वी आर गोइंग टू दिस प्लेस कॉलेज विजुअल आर्ट म्यूजियम कॉलेज बाई टीम बॉर्डरलेस. It's something you've never seen before. It's like a light show. It's like modern art. You have to see it. It's an experience that is nowhere in the world. So, abhi wahan pe ja rahe hain and I'll see you guys soon. We have just come out of that place called as Team Borderless by Epson. It was absolutely stunning. Matlab aisi koi cheez maine ab tak life mein nahi dekhi hai. It was a digital art museum jahan pe bahut sare showcases the. It was such a visual treat wahan pe, audio, lights, LED, itne acche se sab display kiye the and ye sab display change hote rehte. Honestly, ke Tokyo pe aaro, this is one attraction not to be missed. Your mind will be blown away. It is nothing like you ever seen before. Although I was warned you ki yahan pe lines can get really really long, so at least I think you must take 4-5 hours out of your day to come here and then explore this place aaram se. Now we are going to other few places, shopping district, food district and the electronic district, so stay tuned. I'll keep you guys posted. So this is the place called as Ameyoko. Ameyoko literally transfers to American market and ye area World War II ke time pe aaya tha and ye World War II ke time se hai where cheap American goods were sold here and it is still the case here.
यहाँ पे काफ़ी अच्छी चीज़ें अच्छे रेट में मिल जाती है. आई विल शो यू गाइस. सो गाइस, अमेयोको में लोकल शॉपिंग करने के बाद वी केम टू दिस प्लेस कॉल्ड एज गोल्डन गाय, जो शिंजुकू के ईस्ट में है. एंड यहाँ पे देयर इज दिस प्लेस कॉल्ड एज गोल्डन गाय एंड द गॉडज़िला हेड, जो भी बहुत फेमस है यहाँ पे. एंड इफ़ यू गाइस आर कमिंग हियर, नाइट लाइफ के लिए बहुत ज़्यादा अच्छी एरिया है. और यहाँ पे ट्रेन ट्रैवल करना बहुत ज़्यादा ईजी है. इट कैन सीम लिटिल कॉम्प्लिकेटेड पहले, बट वंस यू गेट द हैंग ऑफ इट, इतना ज़्यादा डिफिकल्ट नहीं है. इट्स वेरी बेसिक, लाइक ये लाइन है, वो लाइन है, ये डायरेक्शन में जा रही है, दूसरे डायरेक्शन में जा रही है. एंड विद द JR पास यू कैन प्लान द एंटायर ट्रिप विद द JR पास. ज़्यादा आपको खर्चा नहीं करना पड़ेगा. आई होप वीडियो आपको अच्छा लगा. इफ यू लाइक दिस वीडियो, सब्सक्राइब टू द चैनल, शेयर इट विद योर फ्रेंड्स एंड डोंट फॉरगेट टू गिव इट अ बिग थम्स अप. कल हम लोग जा रहे हैं टू द मोस्ट आइकॉनिक प्लेस इन जापान कॉल्ड एज माउंट फूजी, एंड हम लोग वहाँ पर 3 दिन स्पेंड करने वाले हैं. द नेक्स्ट वीडियो इज गोना बी ऑल अबाउट थिंग्स टू डू इन अराउंड माउंट फूजी, विच इज़ गोइंग टू बी ब्रिलियंट. फाइनली मैं अपना ड्रोन स्टार्ट कर पाऊँगा वहाँ पे, बिकॉज टोक्यो में ड्रोन चलाना लीगल नहीं है. तो वहाँ पे गेट रेडी फॉर सम अमेजिंग शॉट्स ऑफ माउंट फूजी. सी यू गाइस सून, गुड मॉर्निंग फॉर टुमारो, अंटिल नेक्स्ट टाइम कीप ऑन ट्रैवलिंग. कल के वीडियो में क्या था वो यार, आई एम गोइंग टू मिशिमा फ्रॉम देयर. या सो नॉट रिटर्निंग बैक. अमेयोको मार्केट में लोकल फूड.